आज हमारा नौजवान बच्चा उनके फैशन फॉलो करता है जो पहचानते भी नहीं हैं जो जानते भी नहीं हैं कि कौन सा बंदा कौन से मुल्क में रहकर कौन से शहर में रहकर हमारी नकल कर रहा है वो नहीं पहचानते हम अंग्रेज़ों की नकल कर रहे हैं हमारा बच्चा उनकी नकल करता है उनको नहीं पता कौन कर रहा है कैसे कर रहा है लेकिन अगर हम आकाए दो जहां सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम आपके बताए हुए तरीके के मुताबिक जिंदगी गुजारे हैं जिन्होंने हमें आज से चौदह सौ साल पहले भी याद रखा पैदा होते हुए याद रखा और कयामत वाले दिन भी हमारे काम आएंगे हम उनकी सीरत पर अमल करने के लिए तैयार नहीं है हमने जब भी कदम उठाया हमने जब भी आवाज उठाई है गैर मुस्लिमों के पीछे उठाई है कोई कंजर मर जाए हजरत जी बड़ा वावेला किया जाता है कोई गवैया मर जाए तो बड़ा वावेला किया जाता है चाहे दुनिया के किसी भी कोने में तो जब कुरान मजीद की बेहरमती की जा रही उस वक्त कहाँ होते हैं लोग क्या हमसे नहीं पूछा जाएगा कुरान मजीद की हिफाजत रामचाला ने ली है और वो महफूज है उसमें कोई बंदा तहरीफ नहीं कर सकता और गैर मुस्लिमों का शुरू से यही काम रहा है कि जब वो दलील के साथ बात नहीं कर सकते जब वो मुसलमानों को शिकस्त नहीं दे सकते तो फिर कुरान मजीद की बेहरमती करने पे उतर आते हैं और इनका शुरू से ये ये काम रहा है और ये कहाँ तक बच के जाएंगे इन कोई ना कोई गाजी पैदा होगा फिर कोई ना कोई खड़ा हो इनको जवाब देगा कुरान मजीद के हिफाजत करने वाले दुनिया में भी मौजूद हैं तो मेरे भाइयों हम सिर्फ यहाँ तक ना रहें कि कुरान मजीद की बेहरमती की और हमने मजम्मत के अल्फाज बोल दिए और हमारा काम हो गया नहीं बल्कि हम अपने घर से अपने शहर से अपने ज़िला से अपने सूबा से अपने मुल्क से इस चीज़ का भी खात्मा करें कि कुरान मजीद की आयात को अगर किसी कागज़ पर लिखा जाता है तो उसकी हिफाजत भी की जाए उसको गली चौराहों में ऐसे ऐसे फेंका ना जाए उन कागजों पर समोसे पकौड़े रख के ना दिए जाए उन कागजों में हमें रोटी न लपेट के दी जाए अब किसी को क्या पता कोई अनपढ़ भी है उसको क्या पता कि इसमें कुरान मजीद की आयत भी लिखी हुई है क्या वो नहीं गलियों में जगह जगह रुल रही है उनकी बेहरमती नहीं हो रही है तो हमसे भी सवाल होना है हमसे भी पूछा जाएगा अभी तू बता जहां पर हम इतना बड़े बड़े दावे करते हैं दावे तो बिल्कुल ढेर हुए पड़े हैं कुर्बानी हमने की उसमें भी कोई वो वाला अमल नहीं था जो होना चाहिए था हज भी हम कर रहे हैं उम्रें भी हम कर रहे हैं रोजे भी हम रख रहे हैं ईदें भी हम मना रहे हैं लेकिन उसका अमली पजामा हम नहीं पहना रहे हैं अपने ऊपर और यकीन जानिए दोस्तों मेरी मेरी तबीयत इस वक्त इतना बोझल हो गई हुई है कि रब ताला इतनी तोफीक देता रब ताला इतना इतना वसाइल देता हम खुद जाके उससे पूछते हाँ भाई बता तेरी जरूरत कैसे हुई तूने कुरान मजीद को जलाया लेकिन हम क्या करें लेकिन इतना तो कर सकते हैं ना कि हम जहां पर बैठे हुए हैं वहां से हम आवाज बुलंद करके कहें और मुजम्मत अल्फाज बोलकर हम उसकी मजम्मत करें कि कयामत वाले दिन हम इतना तो कहने जोगे होंगे ना कि बारी ताला हमसे जितना होता था हमने किया था कहीं कि ये तो ना ना हो कि रब ताला पूछे कि हाँ भी बता कुरान मजीद की बेहरमती हो रही थी तू कहाँ था तो अपने कारोबार में मस्त था तो अपने घर बार में मस्त था अपनी बीवी बच्चों में मस्त था तो दुनिया की रंगरलियां मना रहा था हम इस चीज की पुरजोर मजम्मत करते गए और हम कतन किसी को इस चीज़ की इजाज़त नहीं देते कि वो कुरान मजीद की इस तरह बेहरमती करे